ओ जी अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं जी सारे भाई? ठीक ठाक हैं। लो जी प्यारे भाइयों, माशाल्लाह से बड़ी ही मूर्तें और लाजवाब 20 कबूतर मेरे भाई। इनके अंदर बच्चे भी हैं, ये देख ले सामने बच्चा बैठा हुआ, ये भी बच्चा है। मैं बच्चे आपको दिखाता हूँ, ये भी सामने टैडी बच्चा है, ये भी बच्चा है। 5 बच्चे हैं, 15 बड़े कबूतर हैं और मेरे भाई ग्रंटेड कबूतर हैं। ये चेक करें माशाल्लाह से, ऐसे ऐसे एंटीक कबूतर हैं। टैडी कबूतर जोड़े लगाएं चाहे उड़ाएं, चेक करें ज़रा कैसा ब्रांड कबूतर है माशाल्लाह से। ये देखें ज़रा, ये पीछे टैडी कबूतर बैठा है, ये देखें जी कबूतर। ये मेरे भाई जोड़े लगाएं चाहे उड़ाएं, ऐसे कबूतर हैं माशाल्लाह से। 20,000 कबूतर हैं। जिस भाई की समझ में आए मेरे साथ रब्ता करें। लोकेशन लाहौर शहर। ये बच्चे चेक करें, आंटी की बच्चा है माशाल्लाह से। ये टैडी, ये साथ भी बच्चा है। 5 बच्चे हैं मेरे भाई, बकाया बड़े कबूतर हैं। शौक आप कर लें, जिसकी समझ में आए रब्ता कर ले। लोकेशन लाहौर शहर, कार्गो ऑल पाकिस्तान मेरे भाई हो जाएंगे। मूर्तें ही पीस हैं ये, 20 पीस।